हेलो वेलकम माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल भाभी के चैनल में स्वागत है दोस्तों आज हम चलते हैं इस वीडियो में बात करते हैं कि फ़ोन में आवाज़ बहुत कम आ रहा है दोस्तों और इससे प्रॉब्लम कैसे सोल्व करें। दोस्तों देखिए इसी बारे में हम वीडियो को बात कर रहे हैं। आप लोग से हम बता दिए हैं जैसे कि फ़ोन आता है कॉल तो तभी रिंगटोन बहुत कम बजता है या अलार्म लगाए रिंगटोन बहुत ही कम बजता है, इसलिए आप लोग को हम बताने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर चलते हैं, पहले मोबाइल के अपने सेटिंग को हमने ओपन करते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए अपने मोबाइल के हमने सेटिंग भी ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद आपको ऐसा भी इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों आपको स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आ जाना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ भी हमको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर अगर ये भी जो ये नीला वाला है यहाँ पर अगर कम भी रहेगा तभी रिंगटोन भी बहुत कम भी बजेगा, और अगर ज़्यादा ही रहेगा तो तेज़ बजेगा। यहाँ पर पूरा भी पहुँचा देना चाहिए कि ज़्यादा रहेगा बजेगा। ऐसे भी हम आप लोग को बताने वाले हैं। दोस्तों आप लोग हमारे तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हम आपको आवाज़ के बारे में ही बता दें, इससे भी आवाज़ भी बढ़ता है और घटता है। और यहाँ पर स्क्रॉल करके हमको भी नीचे चले आना है। दोस्तों यहाँ पर स्क्रॉल करके हमको नीचे चले आना है। यहाँ पर देख ही सकते हैं, यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद आप लोग को यहाँ पर हमको सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर देखिए हमारे मोबाइल में ऐसे भी सिलेक्ट है। आपका ऐसे मोबाइल में सिलेक्ट रहेगा, आपका प्रॉब्लम भी सोल्व हो जाएगा। दोस्तों अगर हमारे वीडियो में आप नए होंगे तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपसे मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो।